हाउ आर यू गाइस। माय नेम इज़ गुरप्रीत एंड आज आप देख रहे हो गुरप्रीत ब्लॉग्स। तो मैंने ये फ्लिपकार्ट से ऑर्डर की थी, एक जीन्स ऑर्डर की थी और बहुत इतनी अच्छी पैकिंग से आई है इसमें। तो ये इसका शायद बिल दिया हुआ आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट देख के पढ़ भी सकते हैं। अभी इसको हम ओपन करने जा रहे हैं। ज़्यादा पैकेट थोड़ा सा बड़ा है, मैंने जीन्स ऑर्डर की थी। अभी हम इनको अनबॉक्सिंग करेंगे इसके अंदर यार एक और बिल मुझे मिला है, वो है ऐसा एक बिल। इसमें मुझे टोटल है 1000, मतलब 1049। या आप बिल का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और इसमें मुझे एक जीन मिली है, इसको हम एक मिनट रख देते हैं। तो इसमें मुझे खाली है, कुछ नहीं मिला, खाली आप देख सकते हैं। इसको लगाते हैं और ये बिल, और मैं इसमें है लिखा हुआ है दिस बैग इज़ नॉट ए टॉय। ओके, ब्रांडिंग दी गई है RDP की। इसको ओपन करते हैं यार। आज ज़्यादा इसमें कुछ नहीं दिया हुआ, एक बिल था और ये जीन थी, ये ओपन हो गई है। तो ये इसमें लिखा हुआ है, इसमें तो रेट बहुत ज़्यादा दिया हुआ है, आप देख ही सकते हैं। रेट तो थोड़ा सा ज़्यादा ही इसमें दिया हुआ है। इको फ्रेश की है, फ्लाइंग मैचाइन। तो इधर ये देख सकते हैं। तो ये वॉस ओनली फॉर पेंट जीन जन के। दिस इज़ फ्लेक्सिबल है और ज़्यादातर तो इसमें कुछ नहीं। तो ये जीन थी, और ऐसे ही ब्लॉग देखने के लिए आप मुझे सब्सक्राइब करें गुरप्रीत ब्लॉग्स को। और मैं आपसे साथ कोई बात भी करना चाहता था कि आप मेरा चैनल अच्छे सब्सक्राइब कर दिए गुरप्रीत ब्लॉग्स को। और ऐसी मैं अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूँगा। और आगे मैं एक ट्राईपॉड भी मैंने पेटीएम से ऑर्डर किया है, अगली वीडियो उसकी आएगी ट्राईपॉड की। ओके, थैंक यू, वेलकम।